और सभी को प्यार भरा जय मसीह की। आज एक नए वीडियो के साथ आप सभी का स्वागत है। तो मेरा कुछ दिनों से खांसी नहीं जा रहा था, करीब 25 दिन हो गया। तो इसके लिए एक पौधा जो है बहुत औषधि पौधा है, वो आपको दिखाऊंगी। ये पौधा है, उसका कुछ ठल्लियाँ मैं लेके आई। ये जो पौधा आप लोग देख रहे हैं, देखिए ये पौधा, इसका नाम है इसको बंगला में उसको बासक पाता भी कहते हैं, और बहुत कोई बक्सा की पाता भी इसको बोलते हैं। इसका ठल्ली ये ऐसे हैं, पत्ता ऐसे हैं। देखिए, अगर पुराना खांसी है, कोई अगर खांसते खांसते उसका मुंह से खून भी निकल आते हैं, ऐसे पुराने से पुराने खांसी के लिए ये पौधा बहुत जो है काम का है। इसको सिर्फ क्या करना पड़ेगा, इसको रस बनाइए इसका। तो मैंने मिक्सी में इसका रस बनाई हूँ। देखिए, मैं इसको खाली पेट लूँगी। तो मैंने बहुत दवाई खाई तो नहीं खांसी मेरा ठीक हुआ। तो इस रस को ऐसे रस से, देखिए, पानी से इसको मैंने मिक्सी में इसको मैंने पीसी, उसके बाद मैं इसको पीऊँगी। तो आप लोग का अगर किसी का खांसी है, कुछ है, तो ज़रूर बताइएगा। इस पौधा को आप लोग ज़रूर, इस पत्ता को आप लोग ज़रूर खाइएगा। कहाँ मिलता है, अगर आप लोग को जानना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। गॉड ब्लेस यू ऑल।